चलो भाई। कितनी बार कहे हैं तुमको कि बीड़ी मत पियो, साला चोरी करते समय अगर खांसे तो गड़ियां फाड़ देंगे तुम्हारा। अरे देवा, साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा। फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये लोग? कौन है रे? अरे खतरनाक लोग हैं।